हर हार हर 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 नर्मदे हर हर नर्मदे सानप महाराज ग्रुप आता घाट या ठिकाणी रात्री थांबलेला होता आणि आता नर्मदा माईचं स्नान करून नर्मदा माईच्या पुढील परिक्रमेमध्ये सानप महाराज ग्रुप आज आ, नर्मदा परिक्रमेमध्ये त्र्याऐंशी दिवस आणि आज पुढे स्नान करून माईच्या प्रस्थान करना है उद्या नर्मदा माई की जयंती है जो सर्व घाट सजा है अतिशय छान घाट अगर नवीन नवर सारे नर्मदे हर। कल रात्रि को मुआर घाट में ठहर गए थे धर्मशाला में मुआर घाट है ये पे अच्छा आश्रम है माँ नर्मदा जी के किनारे माँ रेवा का बहुत पवित्र तट है यहाँ पर रेवा कल कल ध्वनि से आगे बढ़ रही है यहाँ पे नर्मदे हर गुरु जी नर्मदे हर नर्मदे हर।, नर्म हर, नर्म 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 हर एक दिन पहले आपको नर्मदा जयंती की शुभकामना है गुरु जी धन्यवाद दीनदयाल जी आपको भी नर्मदा मैया के जितने भक्त है हाँ सबके लिए ये माँ के जन्मोत्सव का हम शुभकामनाएं प्रदान करते हैं नर्मदे ह नर्मदे हर ने नर्म हर ने हर हर सानप महाराज मोहार घाटवरून आता पुढे परिक्रमेस सुरुवात झालेली आहे आणि नर्मदा मैयाचं अलौलिक स्वरूप आणि तिचा असणार खळखळणं खल आणि उद्याच्याला जन्मोत्सव आहे माईचा तर सर्वांना सानब महाराजांतर्फे पुन्हा पुन्हा हार्दिक शुभेच्छा नर्मदे हर नर्मदे हर नर्मदे हर नर्मदे हर बघा अतिशय छान या ठिकाणी उथळ असं स्वरूप माईचं आणि आज नर्मदा परिक्रमेतला आमचा त्र्याऐंशीवा दिवस आहे आज या त्र्याऐंशीवा दिवसाच्या सर्वांना मैयाच्या कुशीतून सर्वांना हार्दिक शुभेच्छा आणि मैयाचा जन्मोत्सव अतिशय धूमधडाक्यात उद्याच्याला साजरा होणार आहे आणि आजच्याला सर्व तयारी चालू आहे नर्मदे हर हे माईचं निखळ सौंदर्य सर्वांनी अनुभव म्हणून सानब महाराज ग्रुप या ठिकाणी आपणास हे दर्शन घडवत आहेत नर्मदे ह नर्मदे ह नर्मदे ह नर्मदे हा नर्मदे हर नर्मदे हर दीन दयाल जी नर्मदे हर नर्मदे हर नर्मदे हर नर्मदे हर जिंदगी भर लग रहा है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया मैया का बहुत सुंदर नजारा है सामने बोड़ बोड़। नर्मरे आगा। नर्मरे आगा। आता है धनिया से आता धन्याला हाइट म्हणताल तर जवळजवळ छातीला लागलेली आहे आणि अशा प्रकारचं अनेक पिकातून रस्ते काढत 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 पुढे चालावं लागतं नर्मदे हर नरमध्ये हर बघा याची उंची किती आहे नहरमध्ये छान आहे दिसायला वरती गहू आणि इकडं आमची मैया अशा प्रकारचा हा माझ्याच्या किनारचा आनंद काही वेगळाच आहे नर्मदे हर नर्मदे हर नर्मदे नर्मदे हा नर्मदे हर माई नर्मदे हा नर्मदे हा, नर्म हा, नर्म हा, हा, नर्म हा चलो जी चलो चलो आ हा हा दीनदयाल जी ये क्या चल रहा है किस में चल रहा है अच्छा उसका स्वास्थ्य कैसा आ रहा है बहुत खुशबू आ रही है की वाह बहुत आनंद नहरमदे हगा पानिया थे पद्धत से मुदे ह सानप महाराज ग्रुप आता मोहर घाटावरून या ब्रह्मकुंड घाटावरती आलेले आहेत आणि चालत असताना या ब्रह्मकुंड घाटावरती उद्याच्या मैयाची जयंती असल्याकारणानं या ठिकाणी भरपूर काही गावातील जवळपासचे सर्व लोक या ठिकाणी घाटावरती स्नान करण्यासाठी येत असतात अचा प्रकार से आज या ठिकाणी गर्दी दिशा नर्मदे, नर्मदे, हार। नर्मदे, हार। नर्मदे हार। हरा, हर, हर, हर महादेव अभी ब्रह्मान घाट ब्रह्मान घाट ब्रह्मकुंड घाट ब्रह्मकुंड घाट पे सारा ग्रुप बैठे हैं आराम कर रहे हैं सिद्ध घाट आएगा इसके आगे बुद्ध घाट सिद्ध घाट नर्मदे, नर्मदे हर मध्ये ब्रह्मपुर्ण घाटावरती या साधो महासांचा आता शाही स्नान होत आहे म्हणजेच कुंभमेळ्यासारखं या ठिकाणी आपणास पाहायला मिळत आहे ंदायल जी नर्मदे हर हर घाट का हम कोशिश करते हैं सानब महाराज आपको मैया के किनार से हर घाट का दर्शन करने के लिए अभी यहाँ जो हम खड़े हैं ये सिद्ध घाट है और ये बाबा जी यहाँ सिद्ध घाट पे रहते कितने दिनों से रहते बाबा जी आप अच्छा नर्मदे हर सिद्ध बाबा यही थे बैठे थे यही है। अच्छा अरे वाह बहुत बढ़िया नर्मदे ना। किसके अरे वाह ब्रह्मा जी ने यहाँ तप किया था इसलिए इसको ब्रह्म कुंड कहते थे हाँ अच्छा नर्मदे हर प्रभु अच्छी माही दी आपने तो नर्मदे हर नर्मदे हर जिंदगी भर हाँ प्रभु महाराष्ट्र से है सानब महाराज अहिला देवी नगर तालुका नेवासा माका मुक्का पोस्ट नर्मदे हर नर्मदे हार जिंदगी भर धीरे से आओ देखो ऐसा ये मैया का किनार है और ये सामने मैया है नर्मदे हर्मदे नर्मदे न नर्म जिंदगी भर चलते रहो नीचे देखो पाँव फिसल जाएगा अरे शिव की शक्ति मैया की, की भक्ति इसलिए तो हम परिक्रमा लगा रहे भैया हम है ये। हमें क्या मजाज है ये है शिव की शक्ति चलो नरम हर ऐसी मैया हम पे कृपा करते रहे नर्मदे हर जिंदगी भर नर्मदे हर नर्मदे हा देखो ये ऐसी कठिनाई से सब कुछ झेलना पडता है मैया के परिक्रमा में, आपकी मैया से सच्ची लगन है तो आप मैया के किनार ही चलने का प्रयास करो नर्मदे हा नर्मदे हर आता सिद्ध घाट जवळ येऊन राहिला आहे आणि हे छानसं मैयाचं पुन्हा त्या स्वरूप आपण सण महाराज दाखवण्याचा प्रयत्न आहेत कारण मैया किती पाहिले किती स्वरूपाचा आपण आनंद घेतला तरी तो कमीच आहे आणि आम्हाला तर खूपच कमी म्हणून आम्ही बी आता जोपर्यंत मैयाच्या किनारी आहोत तोपर्यंत एक चार पाच दिवस तरी तुम्हाला हा सर्व आनंद देण्याचा प्रयत्न करत आहे त्यानंतर ज्यावेळेस हंडियाच्या पुढे आम्ही लागू रोडला कारण तिथून पुढे धरण येतं त्याच्यामुळं रोडने मैयाच्या किनाऱ्याने चालता येत नाही म्हणून हांडियाच्या पुढे रोडनेच जावं लागतं आणि मग ह्या आनंदाला आपण मुखणार आहोत तोपर्यंत जास्तीत जास्त आनंद घ्यायचा नरमध्ये ह आणि सानप महाराज माका हा यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करून कायमस्वरूपीचा आनंद चारही परिक्रमेचा तुम्ही अगदी ओंकारेश्वरपासून तर अमरकंठक रिटर्न पुन्हा मायाच्या किनाऱ्याने पुन्हा ओंकारेश्वरपर्यंत हा सर्व आनंद तुम्ही घर बसल्या घेऊ शकता अनेकांना देऊ शकता म्हणून तुम्ही सबस्क्राईब करा लाईक करा आणि कमेंट करून या असणाऱ्या परिक्रमेबद्दल आम्हालाही काही सूचना असतील तर जरूर जरूर जरू कळवा नर्मदे हार नर्मदे हार जिंदगी भर नर्मदे हर नर्मदे हा नर्मदे हा नर्मदे हर नर्मदे नर्मदे हर नर्म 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 आता समोर सिद्ध घाट आलेला आहे नर्मदे हा नमदे नमामि मात नर्मदे नमामि दिवि नर्मदे नमामि मात नर्मदे तुपाद नमामि दिवि नर्मदे त्वदीयपाद नमामि दिवि नर्मदे नर्मदे हर हर महारे नर्मदे हर हर महा ओ नरमदि हर हर महारेव ॐ नरमदि हर हर महारेव नरमद हर नरमरे हर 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 कम यजामहे महे सुगंधि पुष्टिवर्धन गुरु बंधना त्यु अभी माँ गौरा के साथ महादेव विराजमान करें हैं हमने हमने नर्मदेश्वर भगवान अभी बुद्ध घाट के पास गुरुदेव नर्मदेश्वर भगवान और माँ गौरा का पूजन कर रहे हैं माँ रेवा के तट पर बिलपत्र द्वारा फूल द्वारा और गंध द्वारा भोलेनाथ की पूजा की गई है और थोड़ा सा ध्यान गुरुदेव महादेव का कर रहे हैं बहुत ही आ, आत्मा को इतना अति आनंद प्राप्त हो रहा है इस स्थान पर और आत्मा इतनी हल्की अपने आप को इतना हल्का महसूस कर रही है आत्मा यहाँ शिव गौरा का पूजन करके मैंने भी अभी पूजन किया अब गुरुदेव कर रहे हैं हमें बिलपत्र मिली बिलपत्र और फूल और गंध के द्वारा शिव गौरा विराजमान है आपको झूम करके दिखाया जाए आप देखिए इस पुष्प के नीचे महादेव और आदिशक्ति स्वयं विराजमान है आप भी घर बैठे दर्शन कीजिए नर्मदे हर नर्मदेश्वराय नम है और अपनी मनोकामना मांगिए जो भी मनोकामना हो आपकी मन से देखिए नर्मदेश्वर भगवान का दर्शन कीजिए आदिशक्ति गौरा का दर्शन कीजिए नर्मदे हर नर्मदे हर नर्मदे हर देखिए शिव भगवान महादेव आपको प्रत्यक्ष दर्शन देंगे इस स्थान पर नर्मदे भगवान की पूजा करके उठे बुध घाट के पास और हमें एक भयंकर काले नाग बाबा की काचली जिसे काचली कहते हैं देखिए आप इसकी साइज देखिए इसका, इसका आकार देखिए हमारे का इसका इसका इसकी आंख भी है इसके ऊपर बनी हुई आप देखिए ये आंख दोनों आंखें बनी हुई है इसकी दोनों आंखें बनी हुई है इस, इसका मुंह भी बना हुआ है इसके ऊपर और ये देखिए कितना भयंकर कितना विशाल होगा ये नाग बाबा इसकी आप साइज देखिए देखिए आप साइज तो देखिए आप इसका और कोई कट गया है आगे और कुछ कट और पीछे से और कट हो गया है तो देखिए आप कितना भयंकर सर्प भगवान माँ नर्मदा के यहाँ जल पीने आया था और अपनी काचली छोड़ के गया पर नर्मदे पर हा लेकिन माई ने हमें तो कभी ऐसा दिखा दिया नहीं खाली उसने उसकी काचली आगे की वो जो कातिन बोलते हैं हमारे यहाँ उसकी आंखें भी इसके साथ बनी हुई आंखों पर भी काचली थी जो हाँ वही तो सब सब जगह उनके आंग पे रहती है नर्मरे, हा, नर्मरे, हा, नर्मरे हा, बुद्ध घाटावर्ती सानब महाराज ग्रुप आणि बघा भोले बाबा बुद्ध घाटावरती नर्मदे हर आणि समोर हमारी नर्मदा माई खूप आनंद आहे आता या ठिकाणी व्यवस्था नव्हती परंतु माईने कृपा केली एक महात्मा आला आणि त्याने विचारलं बाबाजी भोजन प्रसादी तो हम बोले लेके आहो नर्मदे हर अभिओ लेके आया नर्मदे हर नर्मदे हर नर्मदे हर आज बसंत पंचमी के पावन उपलक्ष पर सानप ग्रुप को दो दो बार मैया में नहाने का अवसर प्राप्त हुआ सुबह मुआर घाट पे नहाए थे और अभी करेला घाट के सामने के सामने जो तट दिख रहा है वो करेला घाट है और यहाँ दक्षिण तट पर हम दक्षिण तट के धना घाट के पीछे आगे धनाघाट के आगे घाट पिपरिया के पीछे आ, चार छः तो किलोमीटर अभी नहाने का अवसर प्राप्त हो रहा है गुरु को बसंत पंचमी के अवसर पर बसंत पंचमी एक ऐसा पर्व है जहाँ सभी सब मौसम पूरा वातावरण बिल्कुल आनंदमय हो जाता है और चारों तरफ आनंद ही आनंद छाया रहता है और इसी आनंद में हमने आनंद को और बढ़ाया माँ नर्मदा में नहाकर सानब ग्रुप ने रे हरा हर हर महादेव हर हर महादेव महादे। अभी भोलेनाथ बाबा का बालू का शिवलिंग तैयार किया है गुरुदेव ने बसंत पंचमी के उपलक्ष में बालू का शिवलिंग भोलेनाथ भगवान की पूजा होगी ओ नागेन्द्रहराय ोचनाय भस्मंगिवाय ओं नम शिवाय ओम नम शिवाय ओम नम शिवाय ओम नमः शिवाय ओं नम शिवाय ओम नमः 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 शिवाय ओं नम शिवाय ओं नम शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओं नम शिवाय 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 शिवाय

नर्मदे हर नर्मदे हर वो धना घाट के आगे अभी दक्षिण तट पे सानब महाराज ग्रुप चल रहे हैं अभी स्नान संध्या करके शाम की सानब महाराज आगे निकल रहे और अभी जो सामने बड़ा महादेव पिपरिया है वो यहाँ से अभी चार पाँच किलोमीटर बचा है अभी स्नान संध्या करके आगे निकल रहा है देखो यहाँ मैया का कितना तीव्र वेग है नर्मदे हर ये यहाँ बहुत वेग तीव्र वेग से मैया बह रही है और अलग अलग स्वरूप अलग अलग घाट पे मैया के देखने को मिलते हैं नर्मदे हर और इस सब स्वरूप को मैया के देखते देखते हम परिक्रमावश्य कब पूरी कर लेते हमारे मन हमारे समझ में भी, भी नहीं आ जाता है हर। हर। आज बसंत पंचमी का दिन है बहुत शुभ मुहूर्त का दिन है आज और मैया भी बहुत निर्मल धारा के रूप में आज बसंत पंचमी में अपना रूप दिखा रही है सभी को नारमध्ये हरमध्ये माईचा वेगवेगळं रूप आपल्यास नजरेत पडत आहे अशा प्रकारचा या ठिकाणी प्रवाह अति जोराने चालल्याला आपल्याला दिसत आहे नरम रे हर नरमरे हर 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 जिंदगी भ नरम हर नरम नरम रे हर नरमरे हर नरमरे हर अना किनाऱ्याने रस्ता आहे नर्मदे हर्मदे हर हर महादेव नर्मदे हर्मदे हत या मोठा महादेव पिपरी या ठिकाणी आलेलो आहोत पाठीमागे दीड किलोमीटरवरती मैयाच्या किनारीन चाललेलो आहोत नरमध्ये हर नरमध्ये हर